देखो जेसीबी ट्रक को खींच रही है। वाह वाह गाइस, ये देखो ट्रैक्टर और यहाँ पे है लकड़ी। चलो तो फटाफट लकड़ी काटो। ये देखो ट्रक, वाह इधर जेसीबी कार। वाओ ये देखो ट्रेन, वाओ यहाँ पे ब्रिज, ये ट्रैक्टर और टोल, वाओ देखो ट्रेन चल रही है। यहाँ पे क्या है, कार, वाओ रिमोट वाली कार, देखो इसके अंदर लाइट लग रही है, वाओ नाइस कार। ये क्या है, ट्रक, वाओ अरे बाप रे, देखो लकड़ी भी पड़ी है, शायद किसी ने ट्रक के अंदर से लकड़ी नीचे गिरा दी। वाओ कितनी अच्छी ट्रक है, ये देखो वाओ। ये क्या है, हेलीकॉप्टर, वाओ नाइस सुपर हेलीकॉप्टर। चलो उधर चलते हैं, ये देखो ब्रिज बनाया, वाओ कितना अच्छा ब्रिज है, नाइस वेरी नाइस। अरे बाप रे, देखो ब्रिज के नीचे से ट्रेन जा रही है, वाओ कितना अच्छा ब्रिज है, वेरी नाइस। ट्रैक्टर